व्हाट्सअप चैट दिस इज कैसे आप सब लोग। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो भाई यार आज का दिन भाई काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। ये देखो भाई, जैसा कि आपको पता ही है, मेरा एक पुराना पीसी और अभी भाई मैंने इसकी हार्ड ड्राइव भी निकाल ली है। और भाई आज मैं जाने वाला हूँ भाई नया पीसी बिल्ड करवाने, भाई बीस्ट पीसी। तो भाई आज हम लोग उसे बिल्ड कराएंगे और इसकी मैंने हार्ड ड्राइव जो है वो डिस्कनेक्ट कर ली है, ताकि भाई जो भी डाटा मैं उसमें ट्रांसफ़र इजीली कर सकता हूँ। और भैया आज काफ़ी मज़ा आने वाला है, और भैया आज काफ़ी क्रेजी व्लॉग रहने वाला है। और देखते हैं भाई कैसा पीसी बिल्ड होता है। और भाई मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ देखने के लिए कि भाई कैसा पीसी रहता है और क्या पावर आएगी उसकी। सो भाई चलो भी सीधा चलते हैं मार्केट पीसी लेने। One eternity later. हाँ? कौन कौन ये नहीं कहते ये पूरा चिट्टा क्या था, पूरा चिट्टा बात काट लो। ऐसे काम करेगा तुम कैसा तुम बनेगा मेरा चेला। थैंक यू। बातें लाना क्यों ना कोई और एक सर 2060 ME DDR4। हाँ कौन भाई ठीक हो तुम हाँ 20 के जी अच्छा।
ओपन करते ना हैं ना ना 860 वायरल है सर्वर कॉस्ट है ना भैया भैया फीलिंग में है वो और बड़े दिन के बड़े होंगे तुमको खेल ये वाले हटा लो बाकी सारे बोरिंग पानी वैसे नहीं आते पढ़े लिखा तो नहीं One eternity later. अपना पीसी घर पर लेकर आ चुका हूँ और भाई काफी ज्यादा एक्साइटमेंट हो रही है क्योंकि भाई अभी मैंने सिर्फ इसे दुकान पर ही अनबॉक्स करा था और बनते हुए देखा भाई काफी मजा आ रहा है इसे देखकर भाई काफी खुशी हो रही है भाई अभी इसे अनबॉक्स करते हैं भैया ने पैक कर दिया था Here it is. बस भाई अभी इसे ध्यान से ओपन करना पड़ेगा केयरफुली देखकर रुक जाओ लो भाई ऑलमोस्ट देर बस इसे भाई सीधा कर दो भाई भारी है ये काफी लो भाई ये रहा हमारा पीसी भाई अभी से मैं सेटअप करूंगा पहले मैं आपको दिखा दूं भाई इसके कॉन्फ़िगरेशन बता देता हूं आपको भाई अभी मैं आपको पहले इसकी स्पेसिफिकेशन बता देता हूं इसमें भाई 5060 लगा है और इंटेल i5 14th जनरेशन और भाई 8 GB की 16 GB की रैम भाई जो कि RGB है और MSI का मदरबोर्ड है B760M गेमिंग तो भाई इसमें वाईफाई भी है तो मेरे को अलग से वायर नहीं अटैच करनी पड़ेगी तो जल्दी से भाई अभी इसका सेटअप करते हैं और देखते हैं भाई क्या सिस्टम रहता है हमारा तो जल्दी से सेटअप करते हैं भाई भाइयों अभी मैं पीसी को यह सेटअप कर लिया है और अभी इसका पावर बटन दबाते हैं और भाई अभी आप मैजिक देखना लो भाई ये रहा हमारा भाई ड्रीम पीसी भाई क्या जबरदस्त लग रहा है भाई अभी मैं आपको एक और चीज दिखाता हूँ यार अभी मेरे को इसके साथ इसका रिमोट भी मिला है तो अभी ये देखो भाई आपको मैं एक और चीज दिखाता हूँ भाई ये देखो इसके अंदर भाई ये जो आप रैम देख रहे हो भाई ये भी भाई इसके मैंने 1000 एक्स्ट्रा दिए हैं भाई हमारी स्क्रीन भी बूट हो चुकी है और भाई अभी इसकी लाइटें देख लो पहले आप चेक करो क्या माहौल बन रहा है भाई इन लाइटों के साथ और ये सिर्फ रिमोट से मैं कंट्रोल कर रहा हूँ इसके पीसी में भी है वैसे तो और भाई अभी इसमें खेला करेंगे भाई गेम देखो क्या बढ़िया और ऊपर देखो भाई ऊपर भी इसकी शैडो पड़ रही है ऊपर से भाई क्योंकि इसके अंदर भी एक पीछे भी फैन है और 3 ये रहे तो ये टोटल 4 फैंस के साथ आता है तो भाइयों अभी मैं आपको कुछ इसके सिनेमैटिक्स दे देता हूँ और उसके बाद भाई हम लोग इस ब्लॉग को एंड कर देंगे गाइस यार फाइनली भाई वो जिस मोमेंट की मैं वेट कर रहा था भाई वो आज फाइनली कंप्लीट हो चुकी है और भाई इस मोमेंट को कंप्लीट करने के लिए भाई सबसे ज़्यादा जो हेल्प करी भाई वो है मेरे मम्मी पापा तो उनको भाई थैंक्स कहना चाहूँगा भाई उन दोनों की वजह से ये मेरे को पीसी मिला है और ये मेरा एक ड्रीम पूरा हो पाया है
और भाई अब मेरे पास काफ़ी क्रेजी प्लान्स थे जो भाई जो मैंने सोच रखा था कि मैं क्या करूँगा आगे, जो भी मेरे प्लान्स थे, तो भाई अब वो भाई फुल हम लोग रेडी रखेंगे भाई, क्रेजी वीडियो लाएंगे। और इस पीसी के साथ भाई अब हमारी जर्नी, न्यू जर्नी शुरू होगी। तो भाई बस आप, आई होप आपको यार ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा होगा भाई। अगर आपको ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा हो तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए सब्सक्राइब कर देना भाई। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट किसी क्रेजी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।